मैं इस घेबड़ा से सैंडल बना लेती हूँ। मेरे पास तो पैसा भी नहीं है ताकि मैं सैंडल खरीद सकूँ। अरे तुम क्या बना रही हो? चोट लग जाएगी। अरे मैं तो सैंडल बना रही हूँ। तुम 2 मिनट रुको, मैं तुम्हारे लिए सैंडल बना के लाता। ये लकड़ी सैंडल बनाने के काम में आएगा। मैं बिना देरी किए तुरंत ही सैंडल की डिजाइन बनाने लग जाता हूँ। सबसे पहले इस मार्कर से सैंडल का डिजाइन बना लेता हूँ ताकि लकड़ी कटने में आसानी होगी। दोस्तों देखते रहना, मुझे 2 मिनट के अंदर सैंडल बनाना है। मैं कैसे अपनी बुढ़िया के सैंडल बनता हूँ। आज तो मेरी पत्नी खुश हो जाएगी। लेकिन दोस्तों मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ, प्लीज एक लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाना। ये लो सैंडल। अरे कितना अच्छा सैंडल है, लाइक करके ही जाना।